इस गाड़ी में हम चेन स्पॉकेट चेंज करेंगे। देखिए दोस्तों, इसकी चेन कितनी स्लिप हो रही है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमें चेन स्पॉकेट डालने के लिए इसके चेन कवर खोलने पड़ेंगे। एक इसका ये बोल्ट है जो कि इसके नीचे दिया हुआ है। ये ब्रेक की रॉड है, इसका नट खोलना पड़ेगा। ये 22 नंबर का नट है, इसको खोलेंगे। और एक यहाँ पर ड्रम प्लेट का नट है जो कि 14 नंबर का होता है, इसे खोलेंगे। और इसे खोलने के बाद दोस्तों हम इस एक्सल को बाहर निकालेंगे। और यहाँ पर ये 27 नंबर का नट है, इसको खोलेंगे। इसको खोलने के बाद ये हम इसके इस पॉकेट को बाहर निकालेंगे। दोस्तों जल्दी से हम इस पहिए को खोलकर आपको दिखाते हैं। दोस्तों इसमें 27 नंबर का पाना लगता है। और इस पॉकेट को बोल्ट को हम खोलेंगे और आपको खोलकर दिखाएंगे। हमें इस पॉकेट खोलने के लिए हमें पहिए में इस पॉकेट को फंसाना होगा। और इसके जो भी नट पर जो लॉक लगे हुए हैं, इन पत्तियों को किसी पेचकस की या रॉड की सहायता से उन्हें हमें हटाना होगा। इस पॉकेट निकालने के बाद जो भी इसके अंदर गंदगी या कोई धागा वगैरह हो, उसे हमें हटाना है। जो कि जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये हमें हटाना है। ये देखिए दोस्तों, पल्सर के ये स्पॉकेट हैं और ये इसका प्राइस है। ये इसका पिछला स्पॉकेट है जो हम आपको अभी लगा कर दिखाते हैं। हमें इसके चारों नटों के लॉक लगा देने हैं जिससे ये नट खुले ना। अब हम इसके चेन एडजस्टर को लूज करेंगे जिससे हम चेन को सेट कर सकें। अब हम इसमें अगला चेन कवर खोलकर इसमें नया चेन स्पॉकेट डालेंगे, पुराना चेन स्पॉकेट निकालकर। ये नई चेन और चेन स्पॉकेट है। इस चेन का लॉक खोलकर हम इसे अभी पहले बाद में लगाएंगे। पहले हम इसका अगला स्पॉकेट चेंज करेंगे। अब हम इसमें अगला चेन स्पॉकेट लगाएंगे। अब हम इसमें नई चेन लगाएंगे, पीछे के इस पॉकेट से होते हुए अगले इस पॉकेट में लगाते हुए इस चेन को जोड़ देंगे।
अब हम इसमें टायर लगाकर इसको फिट करेंगे। दोस्तों इसका टायर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसके चेन कवर फिट करेंगे। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को, और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑन करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आसानी से पहुंच सके।